Welcome, my dear friends. Now, in this session, we are going to solve a very beautiful question, and this question is our last question. Okay, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा एयर कंडीशनिंग पे. उसके बाद हम समर एयर कंडीशनिंग विद वेंटिलेशन एयर एंड बाईपास फैक्टर 0 को हम डिजाइन करेंगे. मतलब हम समर एयर कंडीशनिंग के लिए हम डिजाइनिंग करेंगे. उसके बाद हम कुछ क्वेश्चंस को और देख के हम विंटर एयर कंडीशनिंग को डिजाइन करेंगे. तो इस तरीके से हमारी डिजाइनिंग प्रोसेस चलेगी. तो समर एयर कंडीशनिंग विद वेंटिलेशन एयर एंड बाईपास फैक्टर 0 को हम डिजाइन करके apparatus ड्यू पॉइंट टेम्परेचर के बारे में स्टडी करके कुछ बेसिक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे. एंड उसके बाद एक हम क्वेश्चन के माध्यम से, क्वेश्चन के वे से हम विंटर एयर कंडीशनिंग को भी डिजाइन करना सीखेंगे. ओके, so this is our last question over air conditioning and psychometry, and after that we have to design our summer air conditioning with ventilation air and bypass factor 0. And after that we have to learn about apparatus due temperature, and then we have to solve some basic problem over psychometric application. And after that, by the solving of a beautiful question over winter air conditioning, we have to design the winter air conditioning. Okay, so let's start with the question, and our question is ki which of the following which of the following properties which of the following properties decreases with sensible heating, decreases decreases with sensible heating. Okay, decreases with sensible heating of air water vapor mixture. Okay, air water vapor mixture. And our statement is, this is our first statement, relative humidity. Okay, relative humidity. Second statement is what? Second statement is humidity ratio. Humidity ratio. Third statement is specific enthalpy of air vapor mixture. Specific, one sec, let me check. ओके ना, सबसे पहले हम क्वेश्चन को एक बार चेक कर लेते हैं. ओके, इट्स फाइन. सो लेट्स स्टार्ट. कि थर्ड स्टेटमेंट इज कि स्पेसिफिक इंथैल्पी ऑफ एयर वेपर मिक्सचर, स्पेसिफिक इंथैल्पी ऑफ एयर वेपर मिक्सचर. ओके, एंड फोर्थ स्टेटमेंट इज वेट बल्ब टेम्परेचर. ओके, फोर्थ स्टेटमेंट इज वेट बल्ब टेम्परेचर. एंड आवर क्वेश्चन इज कि select the correct answer. Select the correct answer. Select the correct answer using the code given below. Okay, using the code given below. And here our option is first only, second option is first and third, C option is second and third, and D option is second and fourth. So these are the our options. And now again you have to read your question कि which of the following property, कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि डिक्रीज करेगी विद सेंसिबल हीटिंग ऑफ एयर वाटर वेपर मिक्सचर. एयर वाटर वेपर मिक्सचर के सेंसिबल हीटिंग करने से ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जो कि डिक्रीज करेगी. ठीक है. सो माय डियर फ्रेंड्स, साइकोमेट्री मैंने आपको बहुत बार पढ़ा रखा है. रिलेटिव ह्यूमिडिटी ही एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि डिक्रीज करेगी. लेट्स सॉल्व विद साइकोमेट्री. आप जरा साइकोमेट्रिक को ऑब्जर्व भी करके देख सकते हो कि ये है आपका साइकोमेट्रिक चार्ट. ठीक है.
और साइकोमेट्रिक चार्ट पे अब आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी दैट मीन सैचुरेशन कर्व आप ड्रॉ कर रहे हो, एंड दिस सैचुरेशन कर्व इज नथिंग बट योर 100%। ओके, एंड अब आपको करना है स्पेसिफिक हीटिंग। ओके, तो इस डायरेक्शन में अब आपको करना है स्पेसिफिक हीटिंग फ्रॉम पॉइंट फर्स्ट टू सेकंड, इस तरीके से आपको करना है। सो माय डियर फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट पॉइंट को देखोगे तो यहाँ से ये जो इस तरीके से सैचुरेशन कर्व जाती है, ये सारी की सारी आपकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी ही शो करती है। ठीक है, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी यहाँ पे 100% रहता है, यहाँ पे 90%, देन 80, देन 50, देन 60, देन 40, देन 20। तो सपोज दैट यहाँ पे 20% है, तो यहाँ पे अगर रिलेटिव ह्यूमिडिटी अगर आप देखोगे तो ये डिक्रीज कर रही है। फर्स्ट पॉइंट पे 90% है, सेकेंड पॉइंट पे 20% है, तो इस तरीके से रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी डिक्रीज कर रही है। ठीक है, तो ये वाला तो पॉइंट हमारा सही है। अब ह्यूमिडिटी रेशियो के बारे में बात करते हैं, तो अगर ह्यूमिडिटी रेशियो दैट मीन्स व्हाट, ये है आपका स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी एंड दिस इज योर ड्राई बल्ब टेम्परेचर। ओके, दिस इज योर ड्राई बल्ब टेम्परेचर विच इज डिनोटेड बाय स्मॉल टी इन डिग्री सेंटीग्रेड। ओके, तो अगर ह्यूमिडिटी रेशियो की बात करें तो ये फर्स्ट पॉइंट आपका क्या बता रहा है, ओमेगा 1। ये सेकंड पॉइंट आपका क्या बता रहा है, ओमेगा 2। ये इसी तरीके से बता रहा है, एंड रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी क्या होती है, ओमेगा 1 बाई ओमेगा 2। तो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ऑब्जर्व करोगे कि ओमेगा 1 इज जस्ट इक्वल टू ओमेगा 2। तो अगर ओमेगा 1 इज जस्ट इक्वल टू ओमेगा 2 है, तो ये डिक्रीज कहाँ कर रही है, दैट मीन्स दिस ऑप्शन इज टोटली रॉन्ग। एंड थर्ड स्टेटमेंट इज कि स्पेसिफिक एंथैल्पी ऑफ एयर वेपर मिक्सचर। अब चलो इंथैल्पी लाइन को आप ड्रॉ करो और उस पे ऑब्जर्व करो, दिस इज योर इंथैल्पी लाइन। ठीक है, एंड दिस इज योर अगेन इंथैल्पी लाइन। यहाँ पे देखोगे कि ये इंथैल्पी स्केल पे यहाँ की इंथैल्पी बहुत कम है, बट आफ्टर द सेंसिबल हीटिंग यहाँ की इंथैल्पी इंक्रीज कर चुकी है। ठीक है, इंथैल्पी इंक्रीज इसी डायरेक्शन में होता है। ठीक है ना, इस डायरेक्शन में इंथैल्पी का इंक्रीमेंट होता है। तो इंथैल्पी स्पेसिफिक इंथैल्पी ऑफ एयर वेपर मिक्सचर आपका इंक्रीज हो रहा है, डिक्रीज नहीं हो रहा है। ठीक है ना, तो ये भी ऑप्शन आपका गलत है। एंड वेट बल्ब टेम्परेचर के बारे में देखोगे तो वेट बल्ब टेम्परेचर इस डायरेक्शन में आगे प्रोसीड करता है, तो वेट बल्ब टेम्परेचर यहाँ पे कम है और आगे प्रोसीड कर गया तो यहाँ पे और ज्यादा हो गया। ठीक है, तो वेट बल्ब टेम्परेचर भी आपका इंक्रीज कर रहा है, डिक्रीज नहीं कर रहा है। दैट मीन्स ये तीनों स्टेटमेंट तो आपके हो गए गलत। एक ही स्टेटमेंट सही है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जो कि आपकी डिक्रीज कर रही है। दैट मीन्स एज पर क्वेश्चन आपका जो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट ओनली, केवल फर्स्ट ही आपका करेक्ट आंसर होगा। सो माय डियर फ्रेंड्स, इस तरीके से किसी भी क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। ओके, एंड कोई भी अगर क्वेश्चन कंसेप्चुअल क्वेश्चन गिवन हो तो सबसे पहले उसको डायग्रामेटिकली आप ड्रॉ करो। इस तरीके से डायग्रामेटिकली आप उसको सबसे पहले ड्रॉ करो, तो आपके सारे फंडा बिल्कुल पिक्टोरियल फॉर्म में नजर आने लगेंगे। उसके बाद आप ऑब्जर्व करो एंड देन यू हैव टू प्रोसीड विद क्वेश्चन एंड you have to mark as per given options. So this will be your correct answer. Okay, that means option A will be your correct option. And by the way, you have to solve any type of question. Okay, so now my dear friends, here your end of this session, and in next lecture we are going to design our summer air conditioning with ventilation air and bypass factor 0. Okay, तो हमारा नेक्स्ट लेक्चर एग्जैक्टली ये पॉइंट होगा, समर एयर कंडीशनिंग विद वेंटिलेशन एयर एंड बाईपास फैक्टर। ओके, सो दिस विल बी आवर नेक्स्ट लेक्चर, एंड ये लेक्चर काफी बड़ा होने वाला है क्योंकि यहाँ पे डिजाइनिंग पैरामीटर विद वेंटिलेशन एयर एंड बाईपास फैक्टर को हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पे ये काम हम करने वाले हैं, ये लेक्चर हमारा बड़ा होने वाला है। ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम समर एयर कंडीशनिंग को डिजाइन करेंगे विद वेंटिलेशन एयर एंड बाईपास फैक्टर 0। सो थैंक यू सो मच।